आज हम बनाने जा रहे हैं हरमन कारण का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR 255। ये पीस नो साउंड फॉल्ट के लिए आया है। जिन हमारे मित्र का है उनका कहना है कि नज़दीक में उन्होंने कहीं दिखाया था, उनसे हो न सका। अब जो है देखेंगे हम। चलिए हम करते हैं पहले प्राथमिक उपचार। जितना संभव हो सका उतना हमने क्लीन किया है, आप देख सकते हैं। अब जो हम काम करेंगे वो जितने भी पार्ट्स हैं, DIR IC, DSP IC, इससे संबंधित छोटे छोटे रेजिस्टेंस, इन सभी की हम जांच करेंगे। सभी PCBs को हमने पूरी तरीके से फिट कर दिया है। और अब जो हम काम करेंगे वो फ्रंट पैनल से रिलेटेड, क्योंकि इसके आगे के स्विचेस काम नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं इसकी भी हम जांच करेंगे। स्विचेस ख़राब हैं ऐसा दिख नहीं रहा है, हमने मीटर से चेक किया है। और फ्रंट पैनल का स्ट्रिप कालापन तो था, हमने उसे साफ भी किया है। दूसरे हिस्से में भी है क्या वैसा हमें देखना है। फ्रंट सेक्शन को हमने फिट कर दिया है। स्ट्रिप में दिक्कत थी, जो सॉकेट के पास लगता है वहाँ पे कालापन था काफ़ी, उसे हमने क्लीन किया है, रिफिट किया है। समस्या जो है अभी भी वहीं की वहीं है जैसी पहले थी। अभी भी सोर्स लिस्ट काम नहीं कर रहा है। खैर, फिलहाल हमने इसको ऑप्टिकल इनपुट दिया हुआ है। ऑल चैनल वर्किंग है। ऑप्टिकल इनपुट हमने दिया हुआ है इसमें, ऑप्टिकल 1 2 दोनों ही वर्किंग है। HDMI वर्किंग नहीं है। सोर्स सिलेक्शन नहीं हो रहा है फ्रंट पैनल से। और इसमें हमने इस रिमोट का इस्तेमाल किया है जो कि इसका नहीं है। जिन हमारे मित्र का है उनका कहना है कि वो सिर्फ एनालॉग से ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देकर इस्तेमाल करते थे, उनके पास ऑप्टिकल या HDMI की सुविधा नहीं है। तो हम जो है इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देंगे।
ऑल चैनल वर्किंग गुड इन FM। माफ़ी चाहता हूँ, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हमने इसको कैसे फिटिंग किया है आप ध्यान दीजिए, और इसकी कनेक्टिविटी पर ध्यान दीजिए। ऑक्स इनपुट हमने एक दिया हुआ है एनालॉग 1 में, और FM सेक्शन को डिस्कनेक्ट करके इसमें हमने दिया है इसका FM रेडियो भी वर्किंग है। Good afternoon. 94.3 Radio 1. Yes, you're listening to 94.3 Radio 1. Yeah, one word. Your station. इस मॉडल से संबंधित काफ़ी लोगों से हमने चर्चा की, कहीं से भी कोई भी संतुष्टिजनक उत्तर मुझे नहीं मिला है। अभी भी इसके अंदर समस्या है, सोर्स लिस्ट नॉट वर्किंग। इसके लिए हमें क्या ध्यान रखना चाहिए? मैंने जो चीज़ें गूगल पे सर्च की उसमें ये जानकारी मिली कि इसका जो माइक्रो प्रोसेसर या उसमें लगने वाले इप्रोमाइसी से संबंधित कुछ दिक्कत है। अच्छी बात ये रही कि जिन हमारे मित्र का है उन्हें सिर्फ ब्लूटूथ और एक ऑक्स इनपुट ही चाहिए था, तो वो हमने यूनिवर्सल ब्लूटूथ के माध्यम से दे दी है। फ़िलहाल जो है हमने HDMI PC भी निकाल रखा है और पीस इससे इसका कोई संबंध नहीं है। ऑल चैनल वर्किंग गुड है। भी हम कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की बात करें तो सप्लाई लेना थोड़ा कठिन है, तो सर्विस मैनुअल पे उपलब्ध है सभी सप्लाइयाँ आप, और कुछ सप्लाइयाँ लिखी हुई हैं। 3.3 वोल्ट, 1.8 वोल्ट, ये अच्छा काम हुआ है। यहाँ भी लिखा है 3.3। जितने भी रेगुलेटर्स IC लगे हुए हैं उसके पास, जितने भी कनेक्टर्स हैं उसके पास सभी सप्लाइयाँ लिखी हुई हैं। चलिए फिट करते हैं, रेडी फॉर डिलीवरी।